हाय गाइस, मैं हूं अंजनी किचन एंड एजुकेशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम काढ़ा रेसिपी लेके आए हैं। आई होप आप लोगों को पसंद आए। तो चलते हैं बनाने के लिए काढ़ा। मैंने गैस का फ्लेम को ऑन कर लिए हैं और चाय बनाने वाले पतीले को रखे हुए हैं और इसमें हम 1 गिलास नॉर्मल वाटर डालते हैं और इसमें 10 से 15 तुलसी की पत्ते लेते हैं और इसको हम अच्छे से धो लेते हैं रनिंग वाटर में और इसको हम तोड़ के इस पानी में हम डाल देते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालते हैं। आप इसके जगह पे यदि आपके पास ताज़ा कच्चा हल्दी अवेलेबल है तो आप उसको क्रश करके डाल सकते हो। तो मैंने हल्दी और तुलसी को डाल दिए हैं। अब मैं यहाँ पे 2 लौंग को डाल देती हूँ और 2 लौंग डालने के बाद मैंने यहाँ पे दालचीनी के 1 टुकड़े डाले हैं जो कि 2 भागों में डिवाइडेड पहले कर लिए, फिर उसको छोटे छोटे भागों में डिवाइडेड करके हम इस काढ़ा में डालेंगे। और अब मैं यहाँ पे आप देख सकते हो बड़ी वाली इलायची डाल रहे हैं। आप इसके जगह पे छोटी इलायची डाल सकते या फिर दोनों एक एक ले सकते। तो यहाँ पे मैंने 5 से 6 ब्लैक पेपर लिए हुए हैं। इसको भी मैं चूर करके डालूंगी। इसको आप पीस के ना डालें या पाउडर ना डालें। और यहाँ पे मैंने 1/4 चम्मच अजवाइन डाली हूँ। ये खांसी के साथ साथ डाइजेशन के लिए भी अच्छी चीज़ होती है। और 1 चम्मच मैं यहाँ पे चीनी डाल रही हूँ। तो आप चीनी के जगह पे गुड़ का यूज कर सकते हैं। और 1 इंची अदरक का टुकड़ा को मैंने ग्रेट करके भी डाल दिया है। और अब इसको हम 10 मिनट के लिए ढक के गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखूँगी और इसको पकाऊंगी जब तक कि पानी इसका आधा ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं ना, कुछ मेरा जो काढ़ा है कम हो गया है, एकदम अधिया हो गया है। अब हम इसको कप में छान लेते हैं और ये काढ़ा अब पीने के लिए तैयार है। और ये वाले जो मसाला है आप इसको फेंके नहीं, ये मसाला आप दूध डाल के चाय बना सकते हो। मसाला चाय आपका रेडी हो जाएगा। तो प्लीज़ एक बार ज़रूर बनाइएगा। ये काढ़ा इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है, साथ साथ सेहत के लिए भी अच्छी है। तो आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा बनकर रेडी है और ये पीने के लिए तैयार है। तो चलते हैं पीने के लिए। और ये काढ़ा जो है हमारे इम्यूनिटी पावर को बढ़ाती है और इससे रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ता है। साथ ही साथ मौसम में जो परिवर्तन होता है तो उसका भी मुझे असर नहीं होने देता है। बच्चे बड़े सबके लिए ये कारगर है। और घरेलू सामानों से हम इसको बना सकते हैं। तो आप एक बार ज़रूर बनाइए और अपने फैमिली के साथ इसको पीजिए। और मेरा यदि वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे जो नए आए हैं तो वो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। थैंक्स फॉर वॉचिंग।